अच्छा मौका है, मैं जल्दी से जाता हूँ, इस लड़की के बच्चे को उठाकर लेकर भाग जाता हूँ। अरे ये क्या, लगता है वो आदमी उस औरत के बच्चे को उठाकर लेकर भाग रहा है। अरे ओ भाई साहब, आप बच्चे को उठाकर कहाँ लेकर भाग रहे हैं? अरे ओ भाई, ये मेरा बच्चा है, मैं इसे कहीं भी ले जाऊँ, तुमको इससे क्या मतलब? अरे लुटेरे, मैंने तुमको देखा है उस औरत के पास से बच्चे को चुराते हुए, भागो नहीं तो मैं पुलिस को कॉल कर दूंगा। अब मैं जल्दी से जाता हूँ, इस बच्चे को औरत को लौटा देता हूँ। अरे आंटी जी, ये लीजिए आपका बच्चा। अरे आंटी जी, आप ये क्या कर रहे हैं? आप मुझे मार क्यों रहे हैं? अरे मम्मी, आप इस अंकल को मत मारो, ये अंकल बहुत ही अच्छे हैं, इन्होंने हमें लुटेरे से बचाया। अरे बेटा, तुम ये क्या बोल रही हो? क्या सच में इन्होंने तुम्हें बचाया है? पूरी कहानी बता। मम्मी, एक अंकल मुझे उठा ले जा रहे थे तो इन्होंने बचाया है हमें, तो इस अंकल के लिए आप लोग एक सब्सक्राइब और एक लाइक कर दीजिए और कमेंट में बताइए कि क्या इस अंकल ने सही किया इस बच्ची के